क्या आपका बच्चा अजनबियों से डरता है या बहुत चिपकू है तकरीबन छह माह की उम्र में बच्चों ने अपने वाले या देखभाल करने वालों के साथ गहरा ताल्लुक कायम कर लिया होगा इसी दौरान वो अजनबियों से मिलते वक्त भी बेचैनी और खौफ महसूस कर सकते हैं। डरो मत मम्मी यही है बहुत माजरत वो अभी अजनबियों से डरती है बर करम उसे घुलने मिलने के लिए कुछ वक्त दे अजनबियों के लिए बच्चों के रद्द अमल होते हैं। अजनबियों की तरफ अपने बच्चे के रद्द अमल के बारे में हसास रहें। अगर वो परेशान है तो उसे फौरी तौर पर उनके साथ घुलने मिलने पर मजबूर ना करें उसे ये यकीन दिलाने के लिए कि वो महफूज है उसके साथ रहें और उसे मेहमानों से आहिस्ता आहिस्ता मानूस होने दें तकरीबन छह माह की उम्र में आगाज से आपका बच्चा है रख सकते हैं। उससे बातें करते रहें। अगर वो पुरसुकून हो जाए तो आप उससे बातें कम कर सकते हैं अगर वो आपको तलाश नहीं करती है तो उससे दूर हटो अपने सब्र और वक्त गुजारने से बदतदरीज ये तरीका इस्तेमाल करने से आपके बच्चे को खुद को महफूज महसूस करने में मदद मिलती है बाज अवकात आपको अपना बच्चा किसी बेबी सिटर के पास छोड़ने की जरूरत पड़ सकती है एक काबिल एतम बेबी सिटर तलाश करें जिससे आपका बच्चा मानूस हो एक ऐसा रुमाल या खिलौने तैयार करें जिन्हें आपका बच्चा पसंद करता हो और उन्हें दिल बहलाने वाली अशिया के तौर पर उसके साथ छोड़ दें। अगर आपका बच्चा बेबी के साथ घुल मिल नहीं रहा है तो बच्चे की तसल्ली के लिए थोड़ी देर मजीद रुक जाए जब तक की वो आपके जाने से पहले पुरसकून ना हो जाए जब आप बाहर जाए तो हमेशा अपने बच्चे को अलविदा कहें चुपके से बाहर ना निकलें क्योंकि अगर आप अचानक गायब हो जाते हैं तो आपका बच्चा खुद को गैर महफूज महसूस करेगा अगर बच्चा आपकी रवानगी के वक्त आपसे लिपट जाए तो अपने बच्चे को दूर ना धकेले आपको उसे सुकून और मजबूती से बेबी सिटर के हवाले करना चाहिए अजनबियों का खौफ और अलग होने की परेशानी आपके बच्चे की नशो के दौरान कुदरती मज़ाहिर है ताहम बच्चों के तकरीबन 18 माह का होने तक ये खौफ आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएंगे मजीद जानने के लिए बरा करम हमारी वेबसाइट www.fhs.gov.hk पर तशरीफ लाएं ये वीडियो तैयार किया गया है महकमा सेहत की फैमिली हेल्थ सर्विस की तरफ से